गाइस आज सुबह बारिश होने की वजह से हमारा नींबू में पहली बार इतना ज्यादा पैसे का लॉस हो जाएगा हमने कभी सोचा भी नहीं था। तो दोस्तों सुबह नींबू बेचने से पहले सबसे पहले हम रात को ही सारे नींबू छाट लेते हैं सुबह बेचने के लिए। और हम रात में 5 घंटा लगातार नींबू छाटने के बाद सुबह बेचने के लिए जाते हैं। तो हमारी मंडी पानी से एकदम भर चुकी है रात को बारिश होने की वजह से। और बारिश इतना ज्यादा हुई थी कि जब हम मंडी में नींबू बेचने के लिए पहुंचते हैं तो सारे सौदे पानी में ही तैर रहे होते हैं, जिस कारण हमें भी नींबू लगाने में बहुत सी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। पर हम भी किसी न किसी तरह से नींबू बेचने के लिए लगा देते हैं। हम किसी न किसी तरह से नींबू बेचने के लिए लगा तो देते हैं, पर बारिश होने के कारण आज हमारा थोड़ा भी नींबू नहीं बिकता, जिस वजह से आज हमारा नींबू में पूरे 5,000 रुपए का लॉस हो जाता है।